ठीक है मोइज, क्या हाल है? ठीक है पुराना। और ये आ गया है मोइज। 50 रुपए का खर्चा तो हो ही जाएगा। क्या जरा क्या नाम है तुम्हारा? मैं झूठ नहीं कहूं। इसके साथ हम मजीद अच्छे अच्छे एडवेंचर करेंगे। लग रही है उसको, आराम से ना। ये चोरी करेंगे बस। गाड़ी के सामने से निकाल। क्या कह रहे हैं? पहले आप लोगों के लिए नए, वो भी विंटर सीजन में। चैलेंज क्या है? चैलेंज ये उसने एक पुल से नीचे छलांग मारनी है और साथ में हम उसे दूसरे पानी में पत्थर के साथ बांधकर पानी में डुबोएंगे। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग गाइस। तो आज का व्लॉग हम शुरू करते हैं। मेरे साथ मौजूद है अहमद, अली है और इसके साथ शिफ्तू है। शिफ्तू नहीं है, इसका नाम है सिम्बा। गाइस सिम्बा खड़ा है। आप मुझे कमेंट्स में बताएं कि ये किस नस्ल से ताल्लुक रखता है, क्योंकि इसकी नस्ल का मुझे भी पता नहीं है, लेकिन है बहुत गुस्से का, बहुत तेज है। राफे खड़ा है और गाड़ी की कंडीशन अगर मैं आपको बताऊं तो बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है, मैली कुचैली हो चुकी है, क्योंकि हमारे रोड कीचड़ की वजह से गाड़ियों को ऐसा कर देते हैं। तो आज मैं आपको अपना देसी जो गाड़ी तरीका है गाड़ी धोने का वो बताऊंगा। यहाँ से आप देखें गाड़ी के हालात, तो ये बहुत ज़्यादा गंदी हो चुकी है, लेकिन इसको हम लश पश करेंगे जीरो इन्वेस्टमेंट के साथ। जीरो इन्वेस्टमेंट तो नहीं कह सकते, 50 रुपए का खर्चा तो हो ही जाएगा। क्या ख्याल है अहमद? सही बात है, 50 रुपए लगेंगे। 50 रुपए लगेंगे, लेकिन गाड़ी जो है ना वो लश पश हो जाएगी। लोग 500 रुपए दे के लश पश करते हैं, हम लोग 50 रुपए दे के लश पश करेंगे, लेकिन लश पश खुद करेंगे अपनी मर्जी से। जो छोटे छोटे दाग होते हैं बिल्कुल यानी जीरो कंडीशन में गाड़ी होगी। तो जुड़े रहिएगा व्लॉग के साथ। निकलते हैं गाड़ी धोने की जानिब। व्लॉग शुरू करने से पहले आपको मिलवाते हैं जी पबेट से। सलाम करो ना। अस्सलाम वालेकुम। जरा क्या नाम है तुम्हारा? तुम्हारे अब्बू का क्या नाम है? तो ये हैं जी डडू भाई के बेटे पबेट। तुम्हारा नाम क्या है? मोहम्मद। और अहमद किधर गया है? सकूला को तो वो कौन है? अहमद वो है, सकूला को गए हैं। झूठ कहते हो? मैं झूठ नहीं कहूं, ये वाले ना। तुमने बोला है कि वो सकूला को गया है, झूठ कहते हो तुम मुझसे। अहमद किधर है? हाँ भाई ठीक है। तो गाइज मिलिए हताउर रहमान से। हताउर रहमान कैसे हो? ठीक है। ये पबेट का बड़ा भाई है। और तुम्हारे अब्बू का सही नाम क्या है? हुकूमत खान इसके अब्बू का नाम है जी। तो अहमद से मैं आपको मिलवाता हूँ गाइज। ये वो मेंबर है हमारी टीम का जो हमसे नाराज़ हो चुका है और ये वीडियो नहीं बना रहा। क्यों नहीं बना रहे अहमद? लोगों को बताओ यार। तो यार हाँ, उस दिन हम आए थे, तुम मजे के साथ घर में बैठे थे। तो गाइज मैं इससे माजरत करता हूँ, ये मुझसे नाराज़ हो चुका है यार। अहमद आई एम सॉरी यार, आइंदा घर में नहीं बैठूंगा मज़े से, ठीक है? तुम्हारे साथ वीडियो बनाऊंगा। ओके हो गया? आज कब बनाओगे? आज बस आओ, बना रहे हैं। सही है। तो गाइज इसके दिमाग में रह चुका है बैलून कटिंग गेम, जबकि हमने व्लॉगिंग शुरू कर लिया। तो अहमद हम व्लॉग बना रहे हैं, ठीक है? सही है, मैं कपड़े बदल करके आता हूँ। नहीं बदल करके नहीं, ऐसे ही आओ, ऐसे ही आओ। यार ऐसा नहीं आता ना। बिना वक्त ज़ाया किए मिलिए उल्फत से। ये मेरा बुल है गाइज, अभी ये 1 साल का है। इंशाल्लाह जैसे ही बड़ा होता है तो इसके साथ हम मजीद अच्छे अच्छे एडवेंचर करेंगे। बांडी की न्यूज़ अगर आपको बताऊं तो सारी बकरियां माशाल्लाह सेट हो चुकी हैं, A1 है। ये जो पंजाबी बकरी है ये भी माशाल्लाह अच्छा फील करती है, और बाकी सारी बकरियां भी। लेकिन एक बैड न्यूज़ है, ये वाली जो बकरी है इसका एक छोटा सा बच्चा था तकरीबन 2 महीने का, तो वो इस दुनिया फ़ानी में नहीं रहा। ये बहुत अफसरदा है आजकल हमारी प्यारी सी बकरी। दुम्बों की कंडीशन अगर आपको बताऊं तो सारे दुम्बे माशाल्लाह से यहाँ पर आप देखें तो A1 और चौकस हैं, फर्स्ट क्लास हैं। मजीद बकरों और दुम्बों की जो अपडेट है वो देने के लिए अमीर भाई यहाँ पर हाजिर हैं। अमीर भाई बकरे और दुम्बे कैसे हैं अभी? और सेट है जी। वो भी कह रहे हैं कि और बकरे और दुम्बे सिट हैं। हमारी सारी टीम रेडी है गाड़ी धोने के लिए। अहमद बैठ चुका है, ये दूसरा अहमद भी बैठ चुका है, हताउर रहमान बैठ चुका है, अली है, और एक बंदा मिसिंग है, उसका नाम है समीर। उसको ढूंढते हैं और निकलते हैं गाड़ी धोने की जानिब। गाड़ी धोने का सारा सामान जो है वो हमने गाड़ी के अंदर रख दिया है। मेरे साथ मेरी टीम भी आ चुकी है। अहमद लोग बैठे हुए। अहमद इधर देखो यार, चश्मे से पहन रखे हैं। पीछे दूसरा अहमद है, समीर है, साथ में जी अली है और अब्दुल राफे। हम 6-7 लोग जो हैं गाड़ी के अंदर माशाल्लाह से सवार हैं और जा रहे हैं गाड़ी धोने। आपको बोला था 50 रुपए का खर्चा होगा, लेकिन 50 का नहीं हुआ, सिर्फ 20 रुपए का खर्चा हुआ। तो गाइस अहमद और हताउर रहमान आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहेंगे। क्या कहना चाहते हो अहमद? व्लॉग बहुत ज्यादा देखा करें। ब्लॉग बहुत ज्यादा देखा करें। व्लॉग बहुत ज्यादा देखा करें का मतलब है व्लॉग एंड तक देखना बहुत जरूरी है। चली जाएगी गाड़ी, क्या लगता है? इधर से आगे रोड खत्म हो गया, लेकिन फिर भी हम नीचे की तरफ मुड़ जाएंगे। दिस इज कॉल्ड मेहरान।
तो अब हमारी ऑफरोडिंग स्टार्ट होने लगी है गाइस। गाइस ये देखिए ना। अल्लाह खैर। फाइनली गाइस हम लोग पहुंच आए हैं एक तवील सफर के बाद दो दरिया के मकाम पर। यहाँ पर एक दरिया ये जा रहा है और एक दरिया ये जा रहा है। मेरे साथ हमारी टीम भी आ चुकी है, टीम को इस्तान भी मौजूद है। अताउर रहमान, कैसा फील कर रहे हो? ठीक लग रहा है। तुम्हें वो ठीक लग रहा है। तो गाइस जी वहाँ पर देखे खोता आ गया है जी। अब आप लोगों को मैं दिखाता हूँ पानी का, ठंडा पानी। गाइस ये सब कुछ मैं आपके लिए कर रहा हूँ, तो इसलिए से एक लाइक कर रहे हैं तुमने ठंडे पानी में। थोड़ी सी मिकदार में पिए गाइस। डू बेहतरीन। बस लाला ये रख दो, साइड पे रख दो, उधर साइड पे फिलहाल रखो, बाद में धोते हैं। गाइस मैं आपको कुछ बोलना चाहता हूँ। मैं अभी इतना छोटा हो रही थी, बेहद तेज ठंडी में मैं इतनी बनियान पहन के अभी पता नहीं कब से घूम रहा हूँ, और ये जगह सारा का सारा समीर, मैं समीर, एंड में पता क्या हुआ है? नहाएंगे। तुम्हारी एक ग्लासेस का वो एक मिल गया। गाइस समीर की ग्लासेस का ये गुम गया था। घर में पड़ी है ये। दो पूरा हो जाएगा, चलो जोड़ा। लेकिन ये तो इसका तो नाप गलत था ना। हाँ जी गाइस आज हम सब नहाएंगे, फिर डॉक्टर के पास जाएंगे। आपके लिए नया प्लीज आप वीडियो को सब्सक्राइब और लाइक और सब्सक्राइब कर देते हैं टन में। नहीं कर रहा क्या इसके लिए बता दूं। ये किधर गया हुआ है? ओए तुम किधर गए हो? गाइस ये भी आपके लिए नहा रहा है ठंड में। अगर टेम्परेचर आपको बताऊं तो ये कुछ पानी का टेम्परेचर तो फ्रीजिंग ही है। ओए मेरे पे नहीं फेंको। नहीं नहीं यार, मुझे दो मुझे दो। गाड़ी धोने का मरहला आप शुरू कर दिया है हमने। लग रही है उसको आराम से ना। ये मट्टी उतरनी बहुत जरूरी है। मेरे पाँव ऐसे फ्रीजिंग हो चुकी। ओए तुम लोग क्या कर रहे हो यार? तुम किधर गए थे? या कोई मुझसे पूछ के गया था ना। पूछ के चला जाता है बंदा यार। पूछ के तो नहीं चला जाता। ये टीम जो हमसे नाराज हो चुके थे। इसको फेंको, पानी में फेंको। नहीं, छोड़ दो, सॉरी करेंगे बस। ओए चलो उतरो आप। गाइस भैया उल्टा सीधे, हम लोग उल्टे सीधे। ओए बीमार हो जाओगे। चलो बीमार हो जाओगे यार। मैं नहाने लगा हूँ गाइस। प्लीज एक लाइक और सब्सक्राइब कर देना। क्या लग रहा है? अरे मत। जैसा मौसम होता तो मुझे इतनी सब्जी ना बेहतरीन। इसके बाद शैम्पू भी लगेगा। ये किसने पकड़ी है? किधर से? वो बहुत छोटी है यार, उसको जाने दो। गाइस गाड़ी धोने के दौरान ही मछली एक मछली की जान बचाई जाता है और रहमान ने इसके लिए लाइक सब्सक्राइब और शेयर तो बनता है। आ जाओ गाड़ी धोते हैं। शुरू हो जाओ तुम मेरे ख्याल से। 5 मिनट का काम नहीं है। तुम लोग क्या कर रहे हो यार? ये छोटे बच्चे में लेके आ गए हो अपने साथ। फार कर दिया मुझे, यकीन माने। मैं गाड़ी धोने देते। नहीं गुस्सा नहीं करो। अच्छा मैं मारूंगा, उधर डुबे खुआऊंगा पसंद मत। निकल गाड़ी के सामने से निकल। गाड़ी का टायर अगर काले ना हो तो गाड़ी चलाने का मजा ही नहीं आता। इसलिए मैं स्पेशल ब्रश पकड़ के लाया हूँ जिसके अंदर हमने थोड़ा सा शैम्पू डाला है, क्योंकि टायरों के लिए यार ये क्या है यार? इनको अगर पानी में भी फेंको ये लोग नहीं करते। और हमारे साथ एक ऐसा बंदा है जो आज फोन नहीं कर रहा। यहाँ पे सिग्नल भी है, फोन नहीं कर रहा। एक मछली और पकड़ता हूँ मैं। तुम कुछ बोलते नहीं हो यार। तुम खफा हो या शर्मा रहे हो? खप्पा हो रहा है। मछली पकड़ी थी और गिरी है। क्या कह रहे हैं? सब पहले आप लोगों के लिए नए, वो भी विंटर सीजन में। अभी जनवरी का सीजन है, और एक और बात बताऊं, वो भी फ्रीजिंग पानी में। तो आप लोग अभी तक एक सब्सक्राइब भी नहीं किया, प्लीज कर देना। और वीडियो मैंने कर लिया। जल्दी से मेट को भी चौकस कर देते हैं। इसको भूख लगी है, भूख है, इसको मैं चट मारूंगा। भूख लगी तो क्या खाओ बताऊं?
मुझे ये जगह मिट्टी खाना। टायर की कंडीशन आप देखें, कई अरसे से इसको पानी नहीं लगा। ये पकड़ वाली इसको धोते हैं। गाइस समीर इस वक्त हमें ओरा पे प्लस ओरा, फिर ओरा पे प्लस, फिर ओरा में दिखा रहा है। गाड़ी के अंदर बैठे गर्लफ्रेंड से बात कर रहे हैं और गाड़ी के अंदर इसने ग्लासेस पहनी हुई है। पानी मारो, बातें कम काम ज्यादा, बातें कम काम ज्यादा, पानी मारो यार। टायर हटा दिया ये। वाफे गाइस मैं सच बता रहा हूँ, आप लोगों की वजह से मैं बीमार हो गया। प्लीज वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर दे। मैं इतने ठंडे पानी में ना आया हूँ। प्लीज प्लीज प्लीज। यार ये क्या किया है? अब फाइनल टचेस की बारी है, तो इसमें हमारे काम आएगा लाइफ बॉय, क्योंकि लाइफ बॉय से अच्छा कोई नहीं। पाकिस्तानी शैम्पू को हम प्रमोट नहीं कर रहे हैं, बल्कि ये मुझे वाकई पसंद आता है। मेरे अपने बाल भी इसी से धोते हैं। लाइफ बॉय वालों स्पॉन्सर भेज दो फिर। अहमद तुम लोगों को गाड़ी की लुक दिखाओ ना अभी। 360 लुक, 360 लुक दिखाएं पूरा। हाँ तो चलो वो कैमरा ले आओ ना, कुछ घुमाते हैं। इधर से आओ, आते जाओ आते जाओ आते जाओ आते जाओ। ये देखिए माशाल्लाह दी बलून बॉयज। लाइक सब्सक्राइब शेयर गाड़ी लेके आओ। इब्राहिम भाई गाड़ी दिखाएं, गाड़ी की कुछ गाड़ी लग जैसे अभी गाड़ी नहीं हो या पुरानी, साफ हो तो मजा करती है, ये बात यकीनी है। आपके पास जो भी गाड़ी है उसको चौकस करे, वो चौकस नजर आएगी। किसी और को आए ना आए, आपको तो कम से कम आएगी। क्यों जी? बिल्कुल। तो गाइस समी और मोहित से मिलने के लिए ये ठंडे पानी का दरिया क्रॉस करना पड़ता है और फिर आपको जाकर मिलते हैं समी और मोहित। तो मिलते हैं समी और मोहित की टीम से, देखते हैं कि कैसे हैं उनके तासुरात। आय हाय, मोजे लगाए हुए हैं। किसने बोला है मोजे लगाए हैं? तो गाइस मिलिए हुज़ैफा से और अस्सलाम वालेकुम। ये एक और नया बच्चा है, इसके भी फेमस होने के दिन करीब है। और ये आपके पास आ गया है जी पुराना, और ये आ गया है मोइज़। और ये कौन है? क्या नाम है तुम्हारा? क्या नाम है? गाइस इनके पास दो दो मोइज़ है। गाइस इनके पास दो दो मोइज़ है, जैसे हमारे पास दो दो अहमद हैं। ठीक है मोइज़, क्या हाल है? ठीक है। क्या सिनारियो क्या है? कोई वीडियो शीडियो बन रही है? वीडियो बन रही है। तो इनके साथ गाइस अब हम जो इनकी तरतीब है वो समझेंगे और फिर वीडियो बनाने की कोशिश करते हैं। जुड़े रहिएगा व्लॉग के साथ। आज की वीडियो में मोइज़ ने और एहसन ने हुज़ैफा को चैलेंज दिया है। इसको चैलेंज क्या दिया तुम लोगों ने जी? हमने बोला है पहले तुम पुल के ऊपर से नीचे छलांग लगा। इन्होंने इसको बोला है कि तुम पुल के ऊपर से, और पुल में आपको बताऊं तो लगभग 30 से 35 फीट ऊंचा है, उससे कुत्ते आ गए हैं गाइस। एहसन क्या ख्याल है, ये पुल से छलांग मार पाएगा हुज़ैफा कि नहीं? नहीं। तुम्हें क्या लगता है? मारेगा। मारेगा। और तुम दोनों को क्या लगता है? मुझे लगता है मारेगा। मारेगा ना। और अब अली से पूछते, अली पानी बहुत ठंडा है। पानी तो बहुत ठंडा है, क्योंकि हम लोग अभी पानी क्रॉस करके आए हैं इनसे मिलने, तो मुझे अंदाज़ा हो रहा है मेरे पाँव जिस किस्म के फ्रीज हो चुके हैं। तो एहसन क्या कहते हो, कर दें फिर मुकाबला शुरू? कर दे। क्या कहते हो मोइज़? अच्छा, तो अगर आपने हमारी उस दिन वाली वीडियो देखी हो, उसमें भी यही सीन हुआ था कि टेम्परेचर चल रहा था कोई -3 -4 का चल रहा था और इब्राहिम भाई नहा गए थे। और आज ऐसा सीन है कि इधर छलांग लगाने लगा है हुज़ैफा। ठीक है मोइज़, तुम छलांग मार लोगे पानी में? मैं मार सकता हूँ। गाइस हम सारे जो है ना, हमारे पूरा जो गांव है वो ठंडे पानी में नहाने के शौकीन है। ये लोग भी आज कोई ठंड में नहाने वाली वीडियो बना रहे हैं। तो ख्याल करना, हमारे साथ भी एक छोटा बच्चा है, वो उसने नहाया है, अभी वो उसको हम गर्म कर रहे हैं। तो इधर इधर ये जगह है, ये चेक करें गाइस आप, यहाँ से पानी जो है, यहाँ पर नहाने का कोई प्लान चल रहा है गाइस।
उतर जाओ इस शमशान घाट पे, इस पत्थर पे उतर जाओ। क्या बात है, डोन आ गया। ठंड बहुत ज़्यादा है गाइस। इस ठंड में हमने दरिया क्रॉस किया एसन के हमरा। तो आज की वीडियो को हम क्रॉसिंग बहुत ज़रूरी है, लेकिन आज हमारा एक बच्चा नहा चुका है और वो बैठा है बिस्तरे के नीचे। किधर है? ये वो ठंड से बुरा हाल हो चुका है इसका। अब इसको हीटर के नीचे गर्म करेंगे, हीटर के आगे गर्म करेंगे, सॉरी। तो गाइस उम्मीद करता हूँ आप लोगों ने भी हमारे साथ बहुत एंजॉय किया होगा। गाड़ी हमने साफ़ भी कर ली और वापस गंदी भी हो चुकी है। और ये मोइज़ लोग भी आए थे, इन्होंने भी कुछ वीडियोस वगैरह बनाई और अब ये लोग भी जा रहे हैं। तो बहुत एक पुरसकून सा माहौल हो गया है। हुज़ैफ़ा आए थे, अली है। अली कैसा फील कर रहे हो तुम? बेहतरीन यार। बस वो किधर है एहसन? एहसन ऐसे करके आओ, ऐसे। चलें जी गाइस, तो मिलते हैं इंशाल्लाह किसी और दिन किसी और व्लॉग के अंदर।